नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त पवन प्रताप आपके अपने टेक्निकल चैनल टोटल पावर सॉल्यूशन पर। दोस्तों, आज हमारे पास माइक्रोटेक का डबल बैटरी का इन्वर्टर रिपेयरिंग के लिए आया है। उसके अंदर बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और उसके कई रीज़न होते हैं। आप लोगों के पास वो प्रॉब्लम आई भी होगी, आप लोगों ने उस प्रॉब्लम को सोल्व भी किया होगा। एक नया रीज़न मेरे पास यहाँ पे समझ में आया है, मैं उसको डीएसओ पे आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँगा ताकि आप लोगों को उसमें क्लियरिटी रहे, कोई भी डाउट उसमें ना रहे। प्रॉब्लम क्या है कि जब भी हम उस इन्वर्टर को, डबल बैटरी के इन्वर्टर को बैटरी पे कनेक्ट करने के बाद मेंस से ऑन करने की कोशिश करते हैं तो वो जैसे ही मेंस पे आता है चार्जिंग लेने की कोशिश करता है, लेकिन चार्जिंग जैसे ही स्टार्ट होती है वो वापस बैकअप मोड पे आ जाता है। बजर और रिले की एक साथ आवाज़ आती है क्लिक करके और वो वापस आपका बैटरी मोड पे आ जाता है। फिर से मेंस पे जाता है, चार्जिंग के लिए कोशिश करता है, फिर क्लिक की आवाज़ आती है और बैकअप पे आ जाता है, यानी कि चार्जिंग वो नहीं कर पाता है। इसके कई कारण होते हैं, कोई डायोड कभी ख़राब मिलता है, कभी कोई कैपेसिटर ख़राब मिलता है, कभी कभी एससीआर में प्रॉब्लम मिलती है। आज मेरे को एक नया यहाँ पे प्रॉब्लम यहाँ पे मिली है, उसको यहाँ पे मैं आप लोगों को डीएसओ पे दिखाता हूँ और उसको यहाँ पे सोल्व करके देखते हैं। प्रॉब्लम को समझने के लिए फाल्टी इन्वर्टर को मैंने यहाँ पे 24 वोल्ट पे कनेक्ट कर दिया है। डबल बैटरी का इन्वर्टर है, साथ में डीएसओ को लगा दिया है ताकि हम प्रॉब्लम को डायग्नोस कर सकें। प्रॉब्लम क्या है मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे वीडियो मैंने आपको ऊपर दिखा दी थी। जैसे मेंस पे कनेक्ट करता हूँ तो ये मेंस पे जाता है, चार्जिंग करने की कोशिश करता है और वापस जो है बैकअप मोड पे आ जाता है एक रिले और बजर की क्लिक साउंड के साथ। अब देखो मैं यहाँ पे चेक करवाता हूँ आपको। पहले 12 वोल्ट मेंस को मैंने ऑफ कर दिया है, ये यहाँ पे 12 वोल्ट है, स्मूथ है, और ये यहाँ पे 5 वोल्ट है। ये एक ब्लॉक 5 वोल्ट का है तो ये 5 वोल्ट है, और ये आपकी यहाँ पे 5 और 5 10 और ऊपर देखिए 2 12 वोल्ट है। तो 12 वोल्ट और 5 वोल्ट यहाँ पे ठीक हैं। जैसे मेंस कनेक्ट करूँगा, पहले 12 वोल्ट को यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। 12 वोल्ट पे किसी तरह की कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है 12 वोल्ट पे। अब 5 वोल्ट पे लगाता हूँ, मैं हटा के 5 वोल्ट पे लगाता हूँ। ये मैंने 5 वोल्ट पे लगा दिया है। अगर आप गौर से देखेंगे तो जितनी बार वो क्लिक करता है उतनी यहाँ पे आपको डिप साउंड मिलेगी। देखिए डिप आपको मिलेगी, 5 वोल्ट डाउन हो जाती है। ये देखिए, इसको मैं यहाँ पे होल्ड भी करके दिखाऊंगा। यहाँ पे डाउन हो गई है, ये डाउन हो गई है। देखिए इसको मैं यहाँ पे स्टॉप कर लेता हूँ, होल्ड कर लेता हूँ। नेक्स्ट टाइम करते हैं। मैंने इसको यहाँ पे होल्ड कर लिया है। अब इसको यहाँ पे हम ऑफ कर देते हैं टोटल, ताकि हम इसको अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ सकें। अब इसको होल्ड कर लिया मैंने। अब इसको एक बार यहाँ पे लेते हैं, सेंटर में यहाँ लेते हैं और इसको बड़ा करके देखते हैं। ये देखिए, शायद आपको दिखाई दे रही होगी यहाँ पे, ये 5 वोल्ट बिल्कुल स्मूथ है और 5 वोल्ट जो है एकदम से डिप करती है और वापस 5 वोल्ट आती है। लेकिन जब 5 वोल्ट आपकी डाउन हो जाएगी, ये लगभग 1-1.5 वोल्ट के आसपास डाउन हो जाती है, तो माइक्रो कंट्रोलर रीस्टार्ट होता है, रिबूट हो जाता है। माइक्रो कंट्रोलर को 5 वोल्ट स्मूथ चाहिए, 5 वोल्ट ही चाहिए। 5 वोल्ट से डाउन हो जाएगी तो माइक्रो कंट्रोलर आपकी रिबूट हो जाएगी। 4 वोल्ट 4.5 वोल्ट के आसपास तो उसको 100% चाहिए। यहाँ पे लगभग आपका 1 वोल्ट के आसपास आ गई है। देखिए मैं इसको बड़ा करके दिखाऊंगा आपको स्क्रीन पे। ये यहाँ से 5 वोल्ट का एक ब्लॉक है, लेकिन जब ये डिप करती है, देखिए 5 वोल्ट बिल्कुल 1 वोल्ट के आसपास आ जाती है, तो उस केस में माइक्रो कंट्रोलर रिबूट होती है, दोबारा से ऑन होती है, बैकअप मोड पे जाती है, मेंस पे आती है, चार्ज करने की कोशिश करती है, लेकिन फिर से वो 5 वोल्ट जो है डाउन हो जाती है। डाउन होते ही माइक्रो कंट्रोलर फिर से रिबूट हो जाती है। ये प्रॉब्लम थी इसके अंदर जो हमें यहाँ पे पकड़ में आई है। 12 वोल्ट में कोई भी डिप नहीं है, 5 वोल्ट में डिप है, तो 5 वोल्ट यहाँ पे डाउन हो जाती है, जिसकी वजह से माइक्रो कंट्रोलर रिबूट होती है और ये फिर से रिस्टार्ट होती है।
अब क्यों होती है उसको यहाँ पे समझते हैं। मैं एक बार कैमरे को इस तरफ कर देता हूँ यहाँ पे, और मल्टीमीटर में लेके आता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक करके बताता हूँ कि प्रॉब्लम है क्या। मल्टीमीटर को डायोड मोड पे कर लिया है, इन्वर्टर को पूरे तरीके से बंद कर दिया है, बैटरी से भी डिस्कनेक्ट कर दिया और मेन से भी यहाँ पे ऑफ कर दिया है। ये जो हीट सिंक है इसके ऊपर 7805 और 7812 वोल्टेज रेगुलेटर लगे होते हैं, और ये हीट सिंक जो है उनका सबका ग्राउंड है नेगेटिव है। अब क्या करेंगे, जो आपके रेगुलेटर हैं उनके अक्रॉस यहाँ पे 2 डायोड लगे होते हैं 4007, नेगेटिव यानी कि ब्लैक वाले यहाँ लगाएंगे डायोड मोड पे करके, और दोनों डायोड के एक एक डायोड के दोनों तरफ लगा के देखेंगे। 0.592, 0.6 ये बढ़ती जा रही है क्योंकि ये रिवर्स बायस्ड है। यहाँ पे चेक करेंगे, ये देखिए 1 से ऊपर आ गया, यहाँ पे 0.057। अब मैं बताता हूँ हुआ क्या है। ग्राउंड पे और 7812 की आउटपुट पे मैंने लगाया ये डायोड पे, तो दिखाया जी 0.592 डायोड की पूरी वैल्यू, और ग्राउंड यहीं पे रखेंगे और 7805 की जो 5 वोल्ट आउटपुट थी वहाँ लगाते हैं, दिखा रहा है जी 0.057, यानी कि ये जो है वैल्यू काफ़ी कम दिखा रहा है, बहुत ही कम वैल्यू है ये। यहाँ पे 0.6 0.5 के आसपास 0.6 के आसपास दिखानी चाहिए, वो ये यहाँ पे नहीं शो कर रहा है। तो ये जो 5 वोल्ट है ये यहाँ पे डिप यहाँ पे कर सकती है, क्योंकि ये वैल्यू यहाँ पे ग्राउंड से और 5 वोल्ट यहाँ पे पूरा आपको वैल्यू दिखानी चाहिए जैसा कि डायोड का रहता है, लेकिन ये यहाँ पे 0.057 यानी कि लगभग जो है आपका शॉर्ट की सी स्थिति में ये आ गया है। शॉर्ट नहीं है लेकिन काफ़ी यहाँ पे वैल्यू कम आई है। अब मैंने इसको आगे जब चेक किया तो मुझे प्रॉब्लम कहाँ मिली, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ एक बार। ये जो आपका रेगुलेटर है SFZ V3HS जो भी है, इसको मैं निकालता हूँ यहाँ पे, इसको हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। ये देखिए निकाल दिया मैंने इसको यहाँ पे, ये यहाँ पे निकाल के रख देता हूँ। अब यहाँ पे चेक करते हैं, ग्राउंड पे नेगेटिव लगाया और 5 वोल्ट पे लगाता हूँ। ये देखिए 0.71 पूरा आ गया है। ये देखिए अब यहाँ पे जो वैल्यू थी 0.057 की वो नहीं है, 0.7 पूरा आ गया है 5 वोल्ट पे भी। अब क्या प्रॉब्लम है, इसको यहाँ से लेके चलते हैं एक बार टेबल पे, ताकि हम अच्छे तरीके से उसको चेक कर लें। और चाहे हो तो मैं यहीं पे चेक करवा देता हूँ, इसी वीडियो के इसी पार्ट में। 5 वोल्ट रहती है 20 नंबर पिन पे, और ग्राउंड रहता है 19 पे। 15, 16, 17, 18, 19, 20 यहाँ पे मैं चेक करवाता हूँ आपको। ये यहीं पे रख लेते हैं और यहाँ पे चेक कर लेते हैं। 15, 16, 17, 18, 19, 20, 19 और 20 पे मैं यहाँ पे लगाता हूँ और देखते हैं क्या वैल्यू आएगी। 19 ग्राउंड है और 20 5 वोल्ट है। 15, 16, 17, 18, 19 और 20, जो वहाँ पे 0.057 दिखा रहा था वो यहाँ से आई है, यानी कि माइक्रो कंट्रोलर की ग्राउंड और 5 वोल्ट है वो यहाँ पे लगभग शॉर्ट हो चुकी है। पूरे तरीके से शॉर्ट होती तो 5 वोल्ट यहाँ पे पूरी डिप कर देती, बैकअप मोड पे भी नहीं चलता ये, लेकिन पूरी शॉर्ट नहीं हुई है। और यहाँ पे ये उस वोल्टेज उस करंट को यहाँ पे सिंक करती है, तो वोल्टेज यहाँ पे वो बड़ी आसानी से डिप मार जाती है। 0.067 देखिए, 15, 16, 17, 18, 19 और 20 पे मैंने लगाया है। आप इसको घुमा के भी लगाएंगे तो भी वही बात रहेगी। ये देखिए 15, 16, 17, 18, 19 और 20, 0.060। अब मैं एक ओके आपके पास यहाँ से लेता हूँ। ये देखिए ये ओके है, इस पे चेक करते हैं ताकि वीडियो बार बार हमें ना बनाना पड़े। 15, 16, 17, 18, 19 और 20, ये पोलैरिटी में इस तरफ लगाऊंगा अब यहाँ पे, क्योंकि ये ठीक है, यहाँ पे वो शॉर्ट थी। 15, 16, 17, 18, 19 और 20, 0.473, और इसमें दिखाया है 0.060।
यानी कि ये माइक्रो कंट्रोलर ख़राब है। अब मैं माइक्रो कंट्रोलर यहाँ पे चेंज ही कर देता हूँ और इसको यहाँ पे चेक भी कर लेते हैं। ये ख़राब वाली है, इसको अलग रख देते हैं। ये SFZ की ठीक है, इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और आपको यहीं पे चेक करवा देता हूँ। जो प्रॉब्लम क्लिक करने की थी वो यहाँ पे अब ख़त्म हो जाएगी। बैटरी मोड पे और बैकअप पे चल गया। एक बार मैं इसको आपको ऊपर भी दिखा देता हूँ ताकि चार्जिंग करंट वगैरह भी हम चाहें तो देख सकें। ये देखिए, मेंस में ऑन करता हूँ, कोई क्लिक नहीं है। चार्जिंग भी यहाँ पे आ गई है 10 एम्पेयर। ये बैटरी वोल्टेज है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। बैकअप मोड पे है, अभी ये बैकअप मोड पे है। ये देखिए, मेंस पे मैंने कनेक्ट किया, प्रॉपर चार्जिंग 10 एम्पेयर, बैटरी वोल्टेज राइज हो रहा है। कोई जो है बार बार जो मेंस बैकअप पे आ रहा था वो यहाँ पे प्रॉब्लम सोल्व हो गई है। अब क्या वहाँ पे जो वैल्यू थी वो अब यहाँ पे ठीक आई है क्या, वो भी चेक करते हैं। यहाँ पे भी चेक कर लेते हैं एक बार। डायोड मोड पे पूरे को डिस्कनेक्ट कर दिया मैंने, नेगेटिव यहाँ पे। ये देखिए 0.717 पूरी वैल्यू यहाँ पे आ गई, जबकि पहले 0.057 था। अब ये यहाँ पे ठीक हो गया है। इस तरीके से आप इसको चेक कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। हमने इस प्रॉब्लम को यहाँ पे डायग्नोस किया तो पता लगा कि इसकी माइक्रो कंट्रोलर ख़राब थी, जबकि ये बैकअप मोड पे चल रहा था सही, क्योंकि वो पार्शियली शॉर्ट थी। पूरी तरीके से वो यहाँ पे माइक्रो कंट्रोलर की सप्लाई और ग्राउंड शॉर्ट नहीं था, पार्शियली शॉर्ट था। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। रिपेयरिंग के इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाकर सभी वीडियोस को देख सकते हैं। 550 से ज़्यादा रिपेयरिंग के वीडियोस हैं, वो भी अलग अलग होम अप्लाइंसेस के। इन्वर्टर भी है, स्टेबलाइज़र भी है, इंडक्शन भी है, RO है, पावर सप्लाईज हैं, लाइट है, फ्लड लाइट हैं। अलग अलग तरह के अप्लाइंसेस की रिपेयरिंग की वीडियोज़ आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। चैनल की प्ले लिस्ट पर जाकर सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों तक लगातार मिलती रहे। थैंक यू दोस्तों।